तो सर 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी तो सोसाइटी में बहुत कॉमन है, सब लोगों को होती है, काफ़ी लोगों को पाई जाती है। तो क्या सब लोगों को टीबी के लिए टेस्ट करवाने चाहिए जिनको 2 हफ्ते से ज़्यादा की खांसी होती है? ऐसे में कुछ ग्रुप ऑफ पेशेंट्स होते हैं, जैसे इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज हमारी बात हुई, जैसे पेशेंट को वेट लॉस हो रहा है साथ में, अगर पेशेंट को अकेली खांसी हो रही है वो भी हो सकता है, मगर अगर साथ में वेट लॉस हो रहा है, बलगम आ रही है, पीले कलर की, येलो कलर की बलगम आ रहा है, पेशेंट को भूख नहीं लगती है, तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी हो जाती है कि टीबी हो सकता है।